जापान एयरलाइंस का बोइंग 737 अचानक 26,000 फीट नीचे आ गया। यात्रियों के बीच अफरा तफरी मच गई। भयानक टर्बुलेंस ने सबको हिला दिया। ऑक्सीजन मास्क लगाने की जरूरत पड़ी। डर के मारे कुछ यात्रियों ने अपनी अंतिम नोट लिखना शुरू कर दिया। कुछ ने अपने परिजनों को बैंक के पिन और इंश्योरेंस डिटेल भेज दिए। यह एक भयानक अनुभव था जो कभी नहीं भूलने वाला। क्या आप ऐसी स्थिति में क्या करेंगे?